थोड़ी सी मूर्खताएं कर लो, थोड़े से पागल बन जाओ, नूह की तरह एक विशाल नौका बनाओ, दीवानगी की एक नाव बनाओ, और कभी मत सोचो कि दूसरे लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचते हैं। दुनिया के सारे फूल बारिशों ने उगाए, किसी तूफान ने कभी कोई फूल नहीं उगाया। इसीलिए अपने शब्दों को ऊंचा करो, आवाज ऊंची करने का कोई मतलब नहीं है। किस बात का अफसोस कर रहे हो तुम? जिन चीजों को तुम खो देते हो, वे चीजें अपना रूप बदल के फिर तुम्हारे पास आ जाती हैं। तुम्हारा दिल समंदर जितना बड़ा है, डूब जाओ उसमें, गोते लगाओ, उसकी छिपी हुई गहराइयों में तुम अपने आप को पाओगे। तुम जिसे खोज रहे हो, वह भी तुम्हें खोज रहा है। लेकिन खोजना है तो प्यार को मत खोजो, उन बाधाओं को खोजो जो तुमने अपने भीतर बना रखी हैं। उन्हीं बाधाओं ने प्यार की धारा को कहीं रोक रखा है। प्यार क्या है? एक गुप्त आकाश की तरफ उड़ते चले जाना, कुछ ऐसा करना कि हर घड़ी हर पल सैकड़ों नकाब उठ जाएं, सैकड़ों मुखौटे गिर जाएं, रोशनी को पकड़ के रखने की बजाय उसे जाने देना, और आखिरकार बिना पैर उठाए कदम आगे बढ़ा देना। क्या तुम्हें ये बात कभी महसूस हुई है कि तुम्हारे दिल के भीतर एक चिराग है जो रोशन होने के लिए तैयार बैठा है, कि तुम्हारी आत्मा के भीतर एक खाली जगह है जो खुद के भरे जाने का इंतजार कर रही है? क्या तुमने कभी इस बात को महसूस किया है? अपने दिल को तब तक तुड़वाते रहो जब तक कि वो पूरी तरह खुल नहीं जाए। ये जो तुम्हें घाव लगा है ना, यही वो जगह है जहां से रोशनी तुम्हारे भीतर प्रवेश करेगी। ये दर्द जो तुम्हें महसूस हो रहा है, ये दर्द तुमसे कोई संदेशा कहना चाहता है। इन संदेशों को तुम गौर से सुनो, और उन लोगों की तरफ बिल्कुल ध्यान मत दो जो तुम्हें डराते हैं, जो तुम्हें उदास कर देते हैं। वे तुम्हें बीमारियों की तरफ, मौत की तरफ खींच के ले जाते हैं। एक काम करो, अपनी जिंदगी में आग लगा दो और उन लोगों को ढूंढ के लाओ जो आग के शोलों को भड़का सके। कल तक मैं बहुत चालाक था, इसलिए मैं दुनिया को बदलना चाहता था। आज मैं बुद्धिमान हूं, इसीलिए अपने आप को बदल रहा हूं। सुनो, अपनी सारी चालाकियां बेच दो और अपने लिए अचंभा खरीद लो। जब तुम पैदा हुए थे तब तुम्हारे पंख थे, फिर भला अब तुम रेंग रेंग के क्यों चलना चाहते हो? दरवाजे पूरी तरह खुले हुए हैं, उसके बाद भी तुम जेल में क्यों रहना चाहते हो? उस ज्ञान को खोजो जो तुम्हारे मन की सारी गांठें खोल दे, उस रास्ते को खोजो जिस पे तुम अपने पूरे अस्तित्व के साथ चल सको। मैं इस तरह गाना चाहता हूं जैसे एक चिड़िया अपना गीत गाती है। वो इस बात की फिक्र कभी नहीं करती कि कोई उसे सुन भी रहा है या नहीं।
अलविदा तो उन लोगों के लिए होती है जो सिर्फ आंखों से प्यार करते हैं। जो लोग दिलो जान से, रूह की गहराइयों से प्यार करते हैं, उनके लिए जुदाई नाम की कोई चीज होती ही नहीं। जहां भी रहना, जो भी करना, बस हर घड़ी इश्क में होना। मैं धूप में उड़ती धूल हूं, मैं ही सूरज की गेंद हूं, मैं सुबह सवेरे की धुंध हूं, मैं शाम को चलने वाली हवा हूं, मैं पत्थर के भीतर रहने वाली चिंगारी हूं, मैं लोहे के भीतर सोने जैसी चमक हूं, मैं ही गुलाब हूं और मैं ही बुलबुल, फूल की खुशबू के भीने नशे में डूबी हुई बुलबुल, अस्तित्व के पैरों में लगी बेड़ियां भी मैं हूं और उनमें लगे वजनदार फौलादी गोले भी मैं हूं। मैं इस समूची सृष्टि का विस्तार हूं, मैं ही इसका उत्थान हूं, मैं ही इसका पतन, जो है वो मैं हूं और जो जो नहीं है वो भी मैं ही हूं। मैं ही संसार की हर शय के भीतर आत्मा की तरह रहता हूं। समय के घेरे से बाहर निकल जाओ और प्यार के घेरे में घुस जाओ। इस ब्रह्मांड में जो कुछ है वो सब कुछ तुम्हारे भीतर है। अपने हर सवाल का जवाब खुद अपने आप से मांगो। मुझे यकीन है कि मेरी आत्मा कहीं और से आई है। मुझे यकीन है कि एक दिन वो वहीं लौट जाएगी। तुम्हारी रोशनी में मैंने प्यार करना सीखा, तुम्हारे सौंदर्य से मैंने कविता लिखना सीखा। मेरे सीने के भीतर सिर्फ तुम ही नृत्य करते हो और तुम्हें कोई देख नहीं पाता। कभी कभार मैं तुम्हें नाचते हुए देख लेता हूं और वो दृश्य कला में तब्दील हो जाता है। दूसरों के साथ क्या क्या हुआ ये जानकर, दूसरों की कहानियां सुन सुन कर संतुष्ट मत हो जाओ। खुद लिखो अपनी कहानियां, अपने पन्नों को अपने आप खोलो। तुम्हारे और दुनिया के बीच सिर्फ एक ही पुल है और उसका नाम है प्यार। जिस दिन मैंने पहली बार एक प्रेम कथा सुनी थी, उसी पल से मैंने तुम्हें खोजना शुरू कर दिया था। कितना अंधा था मैं, ये भी नहीं जानता था कि प्रेमी एक दूसरे से कभी मिलते नहीं, बल्कि वे एक दूसरे के भीतर ही रहते हैं हमेशा हमेशा। मुझे पता है कि तुम अपने सफर से थक चुके हो, पर आओ मेरे साथ आओ, क्योंकि रास्ता यहीं से है। मौन ही ईश्वर की भाषा है, बाकी सब कुछ उसका एक बेकार अनुवाद है। रूमी की पंक्तियां, गीत चतुर्वेदी का अनुवाद और उन्हीं की आवाज़।